जो रेसिपी हमने आज सिलेक्ट की है उसका नाम है कोडी कुरा। आज हम बनाएंगे कोडी कुरा। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं चिकन के मैरिनेशन से। गिनी, मेरे पास जो चिकन है यहाँ पे, इसे हम करी कट कहते हैं। सो द चिकन इज ऑन द बोन, नॉट बोनलेस चिकन। ओके, तो कड़ी कट मीन्स विद बोन। विद बोन्स, एग्जैक्टली। सबसे पहले हम दही इस्तेमाल करेंगे इसमें। और दही के बाद सारे ड्राई मसाले जो है हमारे पास वो डालेंगे। क्योंकि कोडी कुरा आंध्रा यानी आंध्रा का डिश है, तो इट्स वेरी फायरी एंड स्पाइसी। तो ब्लैक पेपर, फिर रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा का पाउडर, गरम मसाला, हल्दी और लेमन जूस। सुनित्रा, व्हाट इज द मैरिनेशन टाइम? यूजुअली इस मैरिनेशन को आप 1 से 2 घंटे के लिए भी रख सकते हैं, विच शुड बी मोर देन इनफ, बिकॉज हम इसके अंदर दही और नींबू दोनों का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो मतलब कोई ज़रूरत नहीं है कि इसको ओवरनाइट सोक करना है या ऐसा है? जी नहीं, जस्ट मिनिमम 2 आवर्स। मिनिमम 2 आवर्स इज मोर देन इनफ। सो चिकन इज नाउ नाइसली कोटेड इन द मैरिनेड। इसे हम साइड में रख देते हैं एंड मीनवाइल हम इसका एक बेस रेडी करेंगे। जो ग्रेवी हम बनाने जा रहे हैं उसके अंदर ढेर सारा प्याज और कोकोनट यूज़ होता है। तो उसके लिए हम अभी एक ग्रेवी बनाएंगे। तो व्यूअर्स, मैं आपको बताना चाहती हूँ, जो कोकोनट है उसके अंदर एनसीटीज होती हैं, दैट इज़ अ मीडियम चेन ट्राइग्लिसराइड विच हेल्प्स इन द ईजी एब्जॉर्प्शन। सुनित्रा, जैसे ऑयल्स होते हैं, रिफाइंड ऑयल, सनफ्लावर, it takes time, longer time for the absorption, but MCT is directly absorbed in the body. गिनी, मैं अभी यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल यूज़ कर रही हूँ। हमने कोकोनट, अनियन और गार्लिक को हल्का सा भूनना है और भूनने के बाद इसे एक बार मिक्सर में ग्राइंड कर लेना है। दिस पेस्ट इज गोइंग टू एक्ट एज अ बेस इन द करी। व्यूअर्स के लिए बताना चाहूँगी, कोडी कुरा जो नाम है, कोडी माने चिकन और कुरा माने ग्रेवी। इट्स अ आंध्रा नेम टू इट। जो अनियन और गार्लिक है, मैं होल डालने वाली हूँ। एटलीस्ट गार्लिक आई एम गोना ऐड होल, मैं इसे चॉप नहीं कर रही हूँ, क्योंकि एनी विच वेज बाद में हमने इसको मिक्सर ग्राइंडर में एक बार घुमा लेना है। चार 5 कलियाँ इसमें डाले जाएंगे। इट्स अ वेरी हार्टी डिश। तो जो भी इंग्रेडिएंट्स आप देख रहे हो, प्याज, कोकोनट, गार्लिक, चिली, बहुत ही रोबस्ट फ्लेवर्स है। सिमिलरली प्याज डालेंगे, गिनी, प्याज और गार्लिक यहाँ पे हल्का हल्का भुनना शुरू हो चुके हैं। इस वक्त इसमें हम डालेंगे कोकोनट। यहाँ पे मैं फ्रेश कोकोनट यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो ड्राइड कोकोनट भी यूज़ कर सकते हैं। So coconut will give it a rich flavor. रिचनेस देगा। करी जो बनेगी उसको थिक बनाएंगे। You can see the color is also changed. Okay. मैं अभी गैस को स्विच ऑफ कर दूंगी और इसे हमने अभी मिक्सर में एक बार घुमा लेना है टू मेक अ स्मूथ पेस्ट। मैं हल्का सा पानी डालूंगी ताकि जल्दी से इसका अच्छे से प्यूरी बन जाए।
अब हम नेक्स्ट स्टेप चालू करते हैं, जो है एक्चुअल ग्रेवी बनाना। मैं यही पैन यूज़ कर रही हूँ जिसमें हमने अनियंस और कोकोनट को फ्राई करा था। फिर से मैं रेगुलर कुकिंग ऑयल यूज़ करूँगी। इसमें आप चाहे तो मस्टर्ड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, उससे जो फ्लेवर होगा बहुत ही इंटेंस आएगा। Okay. So traditionally mustard oil is used in this dish? Not traditionally, but in case you want to, you can use that also. Once the oil is nice and hot, हम बाकी के खड़े मसाले और रेस्ट ऑफ द इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो तेल ऑलमोस्ट गर्म हो चुका है, इसमें हम डालेंगे खड़े मसाले। खड़े मसाले में क्या क्या यूज़ कर रहे हैं? मेरे पास है तेज पत्ता, दालचीनी, बड़ी इलायची, स्टार एनीस, थोड़ा ब्लैक पेपर, ये सारे हमें अभी यूज़ करना है इसके अंदर। और जो हम मसाले इसमें यूज़ कर रहे हैं उसके अंदर बहुत अच्छा पोटेशियम होता है एंड इट हैज़ गॉट मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़। लाइक जो तेज पत्ता है या जो हम बड़ी इलायची यूज़ कर रहे हैं, ये बीपी को कंट्रोल करता है और बहुत सारी प्रॉब्लम्स है जैसे जॉइंट्स है, इन्फ्लेमेशन है, उसमें प्रोटेक्ट करता है। और साथ ही साथ ये टेस्ट को भी बहुत ज़्यादा इन्हांस करता है। ये नहीं, अब मैं इसके अंदर होल ग्रीन चिलीज़ डाल रही हूँ। इसके अंदर जो ग्रीन चिलीज़ है मैं चॉप नहीं कर रही हूँ, मेरे को सिर्फ उसकी इंटेंस हीट चाहिए। तो आई ऐड द चिलीज़ like that only, like whole. So will it give a flavor? Yes, this will give you flavor and with the heat also. Okay. अब इसके अंदर डालेंगे हम प्याज। प्याज जैसे ही कलर बदलना शुरू कर देगा, हमें डालना है हमारा कोकोनट एंड अनियन का ये पेस्ट। उसी के साथ अभी हम इसके अंदर के जो बाकी के इंग्रेडिएंट्स है, विल कंटिन्यू विद दैट। आई एम एडिंग अगेन ऑल द ड्राई मसालास। तो फिर से ब्लैक पेपर, रेड चिली पाउडर, जीरा और धनिया पाउडर और थोड़ी हल्दी। इसे क्विक स्टर देंगे हम, क्योंकि हीट बहुत ही इंटेंस है, तो स्पाइसेस को कुक होने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। जैसे ही आपने ये स्पाइसेस इसके अंदर डाल के इसे अच्छे से मिला दिया है विद द पेस्ट एंड अनियंस, इसमें मैं डालूंगी अभी टोमेटोज। ओके। Tomatoes has got a lot of lycopene in that, which is an antioxidant. So is it also good for your skin and your blood? Yes, it is. It is. I reckon कि अभी हम इसके अंदर चिकन डाल सकते हैं। जो पूरा मसाला रेडी किया था हमने, चिकन के साथ अच्छे से इसे कोट करना है ऑन अ वेरी हाई फ्लेम। जैसे ही कर्ड स्टार्ट सेपरेटिंग, हम थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे। मैं डाल रही हूँ करीबन 1.5 कप ऑफ वाटर। फाइनली इसके अंदर नमक डालेंगे और नींबू का जूस। दिस नीड्स टू कुक फॉर अनदर 10 मिनट्स, जब तक कि जो बोन है चिकन का पीसेस में, इट डजंट फॉल अपार्ट। गिनी
हमारा चिकन तो यहाँ पे पक चुका है, तो आइए इसको हम गार्निश कर लेते हैं। गिनी, इसे गार्निश करने के लिए आई एम गोना ऐड फ्यू मोर चिलीज इनटू इट। थोड़ी सी धनिया भी इसके ऊपर हम स्प्रिंकल कर देंगे। जब आपके गेस्ट ये हेल्दी डिलीशियस कोड़ी कुर्रा खाएंगे तो यकीनन वो आपकी कुकिंग के फैन बन जाएंगे।